2008 के अहमदाबाद शहर में 20 जगहों पर बम ब्लास्ट के इंसिडेंट्स हुए थे और सूरत शहर में 15 जगहों पर बम प्लांट किया गया था और आपको साथ पता होगा कि अहमदाबाद शहर में दो जगहों पर फोर व्हीलर में काफ़ी मात्रा में विस्फोटक सामग्री रखी गई थी उसमें एलजी हॉस्पिटल और सिविल हॉस्पिटल में इसमें कि सिविल हॉस्पिटल में सैंतीस लोगों की मौत हुई थी और एल हॉस्पिटल में काफ़ी लोग घायल हुए थे और अहमदाबाद शहर में जो बम ब्लास्ट हुआ था उसमें कुल छप्पन लोगों की मृत्यु हुई थी और लगभग 200 से ज़्यादा लोग घायल हुए थे खुद जो है यासीन भटकल व भरूच के एक शेरपुरा इलाका है वहाँ पर उसने भारत से मकान पर वहाँ उसने मकान लिया और वहाँ पर वह विस्फोटक सामग्री खुद अपने साथ ले आया था और वहाँ पर उसने लोकल भी कुछ परचेज किए थे उस विस्फोटक सामग्री में जो जो स्प्लिंटर्स यूज होते हैं और अन्य जो छोटे मोटे सामग्री होती है उसकी खरीद उसके, खरी, उसके परचेज भी वहाँ से किया गया भरूच से असदुल्ला दिल्ली से जो आतिफ बशर जिसका के बाद में इनकाउंटर हुआ है बाटला हाउस में उसके साथ वह अहमदाबाद आया था और अहमदाबाद दिल्ली से आया था अहमदाबाद में वह दानी लिमड़ा के मकान में जिसमें भाड़े से लेकर के वहाँ पर भी प्लानिंग की गई थी कि अहमदाबाद शहर में किस तरह से कैसे ब्लास्ट करना है और किस किस इलाकों में करना है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज हो सके यह केस सारे के सारे बीस और पंद्रह पैंतीस केसों का એક સામૂહિક રૂપ સે એક ટ્રાયલ ચલ રહા હે ઓર ટ્રાયલ ભી ડે ટુ ડે કે બેસિસ પર અમદાવાદ શહેર કે સાબરમતી સેન્ટ્રલ જેલ કે અંદર હી ટ્રાયલ ચલ રહી હૈ ઓર એમા કોઈ તથ્ય જનાતું ન હો તો પણ સતાયે સંદર્ભમાં પણ પૂછપરછ કરાવા આવસે જારે ક્રાઈમ બ્રાન્ચ માં આરોપીને કસ્ટડી લેવા માં આવસે ત્યારે તો હવે ક્રાઈમ બ્રાન્ચ દ્વારા એનઆઈના સંપર્ક માં રહીને અને અમદાવાદ અને સુરત શહેર માં જે બ્લાસ્ટ અને પ્લાન્ટિંગ ના જે કેસ છે એ કેસો માં જે એમને રોલ બાબત માં ટ્રાન્સફર વોરંટ મેડીવે મે ધરપકડ કરાવા માં આવસે અને પછી આગળ ટ્રાયલ માટે એમને કોર્ટમાં રજૂ કરવામાં આવશે